Alright, so hello and welcome students, myself Kumar Saurabh. Today I am present in front of you with yet another daily practice sheet. Of course, you already know what is going to happen. First of all, we are going to look into the passage, we are going to comprehend the passage, and then of course we are going to solve all the questions related to it. So without wasting any more time, let's start with today's discussion. Alright, so the passage goes like this. The problem in this sort of situation are manifold. But the main two are these. The first is how to create authentic sounding dialogue and how to direct our actors while not speaking their language. दो major problems के बारे में बात करना शुरू किया है यहाँ पे. पहला है authentic sounding dialogues कैसे बनाया जाए, और दूसरा ऐसे actors को direct कैसे करें जो कि same भाषा नहीं बोलते हैं, same language नहीं बोलते हैं. On the set of his French language follow-up to the acclaimed A Separation, director Asghar Farhadi spoke in Farsi with an interpreter translating his words into French. It's an obvious risk, but the past actually feels relatively authentic to its time and place. Though the drop-off in quality from A Separation is notable. तो यहाँ एक example दिया गया, किसका? असगर फरहादी का एक example दिया गया. French setting में एक movie बना रहे थे ये, तो ये फारसी बोलते हैं, but एक interpreter के साथ ये बैठ के अपने instructions देते थे actor को, ठीक है, जो कि वो French में interpreter French में बताता था, and then वो movie बनाई गई. It's perhaps not coincidental that Bong Joon-ho should meet with the most acclaim of his career for Parasite, a film in Korean. Parasite, I'm hoping that a lot of you must have seen the movie as well. If not, do take some time out and watch this movie. The director even told the audience at the Golden Globes, once you overcome the 1-inch tall barriers of subtitles, you will be introduced to so many more amazing films. That sense of familiarity of knowledge rings out on the screen. तो ये जो Parasite movie के director हैं, इन्होंने ये भी बोला कि एक बार जब आप subtitles के barrier को cross कर जाओगे ना, तो बहुत सारी amazing movies के तरफ आपका introduction हो जाएगा. क्योंकि of course art has no specific language, and because there are a lot many languages around the world, so कहीं ना कहीं art का जो consumption है ना, वो हमारा restrict हो जाता है. तो अगर वो restrictions in terms of language हट जाता, तो amazing arts यहाँ पूरी दुनिया में available है. तो same चीज इन्होंने भी बोली यहाँ पे. Almodovar's films are usually rooted in verbiage, in locality, in cultural specificity. These things can get washed away. Of course, अब जैसे Indian scenario की बात करें, तो Gangs of Wasseypur movie आई थी, है ना? I am sure बहुतों ने देखी होगी, but उसको relate करना, जैसे मान लेते हैं एक example ले लो, एक South का बंदा है जो कि तमिलनाडु में रहता है, वो शायद relate नहीं कर पाएगा Gangs of Wasseypur से. बट अगर वो लैंग्वेज का बैरियर ना हो, वो कल्चरल बैरियर ना हो, और वो समझ पाए कि एक्चुअली चल क्या रहा है इस मूवी में, तो आई एम प्रिटी श्योर दैट पर्सन ऑल्सो इज गोइंग टू एंजॉय द मूवी. तो सेम चीज यहां पे बोली जा रही है. विथ ग्लोबलाइजेशन कम्स अ ब्रेकिंग डाउन ऑफ बैरियर्स. डायरेक्टर्स कैन मूव अराउंड एंड प्लांट देयर विजन्स वेयर एवर दे विश. बट इन एमेच्योर, यहां एमेच्योर होना चाहिए था, एमेच्योर ड्रिवन सिनेमा, perhaps we lose some piquancy, a more pointed vision, a more heightened and individual look when directors stray into different lands. Same चीज का extension यहाँ पे भी है कि globalization से हुआ ये कि जितने barriers थे, बहुत सारे barriers टूट गए, तो अब directors जो हैं वो कहीं पे भी जा सकते हैं, कहीं पे भी ideas plant कर सकते हैं, कहीं से भी ideas extract कर सकते हैं. लेकिन अगर जो रिजिडिटी पे उतरा कोई, तो कहीं ना कहीं ये सारी की सारी चीजें
बैकग्राउंड में चली जाएंगी और आर्ट जिस फॉर्म में आपको मिलना चाहिए उस फॉर्म में नहीं मिलेगा। बेसिकली आर्ट इन द फॉर्म ऑफ सिनेमाज के बारे में यहाँ पे बात हुई थी और कैसे लैंग्वेज इज अ बैरियर उस पर बात हुई। साथ ही साथ अगर ये लैंग्वेज का बैरियर हट जाए तो कंजम्पशन में और क्वालिटी कंजम्पशन में कितना इजाफा होगा उसके बारे में बात की गई है पूरे के पूरे पैसेज में। सो बेस्ड ऑन ऑल ऑफ दैट द फर्स्ट क्वेश्चन गोज लाइक दिस, विच ऑफ द फॉलोइंग कुड बी सीन एज फेवरेबल टूवर्ड्स डायरेक्टर्स मेकिंग फिल्म्स इन फॉरेन लैंग्वेज। द राइट आंसर हियर इज गोइंग टू बी सी, ग्लोबलाइजेशन हैज इरोडेड सम ऑफ द कल्चरल बैरियर्स इन प्लेस। तो यार ये फेवरेबल है डायरेक्टर्स के लिए, ऑफ कोर्स ग्लोबलाइजेशन से कुछ ऐसे बैरियर्स हैं जो कि हट चुके हैं, जो कि एलिमिनेट हो चुके हैं। नाउ लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर टू, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ प्राइमरी प्रॉब्लम फिल्म मेकर्स फेस व्हेन दे वेंचर आउट टू मेक अ फॉरेन फिल्म। हियर द राइट आंसर इज गोइंग टू बी ए, ऑथेंटिसिटी इन द वे द कैरेक्टर्स स्पीक। ये एक प्रॉब्लम थी जिसके बारे में इलैबोरेटली समझाया भी गया है पैसेज में। थर्ड, अ फिल्म मेकर नीड नॉट मेक फिल्म्स इन अ लैंग्वेज एलियन टू हिमसेल्फ हरसेल्फ बिकॉज, क्या रीजन हो सकता है इसके लिए, क्या रीजन हो सकता है? अगर आप ऑप्शंस देखोगे, एक ऑप्शन यहां पे है जो कि इसका आंसर बड़े अच्छे से दे रहा है, द प्रेजेंस ऑफ सबटाइटल्स, विच इज बी। Films already have the option of subtitles. तो अगर subtitles already आपके पास available है तो आपको जरूरत नहीं है alien language में बनाने की movies. आप already वहां पे subtitles डाल सकते हो, जिनको देखना है वो subtitles देख लें। लेकिन जैसे कि Parasite के director ने बोला था कि अगर subtitles के barrier से अगर आप आगे बढ़ोगे तो आपको authenticity मिलेगा, जो authentic cultural taste है वो मिलेगा। तो वो बात अलग है, ये बात अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, विच ऑफ द फॉलोइंग मे बी अ वैलिड रीजन फॉर अ फिल्म मेकर टू वेंचर आउट टू मेक अ फिल्म इन फॉरेन लैंग्वेज। अब फैसिलिटेट क्या करेगा ये बताना है हमें। यहां सही आंसर होना चाहिए डी, ग्लोबलाइजेशन हैज मेड कल्चरल टाइज अक्रॉस बॉर्डर्स मोर फ्लूइड। तो अब ये फैसिलिटेटर का काम कर रहा है। लास्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग कैन बी इन्फर्ड फ्रॉम द गिवन पैसेज। हियर द राइट आंसर इज गोइंग टू बी, अल्मोडोवार के बारे में ये तो नहीं बताया गया है कि वो नेटिविस्ट है, ऐसा कुछ तो नहीं बोला गया। बी, इन आर्ट फेमिलियरिटी डज नॉट ब्रीड कंटेम्प्ट। ऑफ कोर्स इट इज ऑल्सो नॉट राइट, नॉट रेलेवेंट एट ऑल। सो सी, नीदर ए नॉर बी। तो आपने देखा कितना इजी था ये सारा का सारा सवाल सॉल्व करना, एंड ऑफ कोर्स आई होप दैट यू अंडरस्टूड एवरीथिंग व्हिच आई ट्राई टू डिस्कस, एंड आई रियली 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 होप दैट ऑल द क्वेश्चंस आर क्रिस्टल क्लियर टू यू। सो ऑन दिस पॉइंट आई विल हैव टू कंक्लूड टुडेज सेशन। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन, कीप ऑन वॉचिंग आर वीडियोज ऑन आर ऑफिशियल क्लैट गुरुकुल चैनल। आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम, टिल देन टेक वेरी गुड केयर ऑफ योरसेल्फ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो।